Hello everyone. In the last class, we have discussed equation of motion, that is v is equal to u plus at, s is equal to ut plus half at square, v square minus u square is equal to 2as. Then snth displacement is u plus a by 2n minus 1. Okay, ये जो चार्टा equation अच्छी आपको दी टा method रे derive करले उड़ा उच्च graphical method आउड़ा उच्च analytical method. Then velocity आउ displacement भीतर relation v is equal to bs by dt, acceleration आउ वेलोसिटी भीतरे रिलेशन a इज इक्वल टू dv बाय dt. जदि मु पचारी डिस्प्लेसमेंट सहित ताहले b स्क्वायर s बाय dt स्क्वायर हला. सो ए फार्मूला को पाखरे पकेबो आउ से फार्मूला को पाखरे पकेबो कम करिवा. ए रनर रन्स 100 मीटर इन 10 सेकंड. सो 100 मीटर गला इन 10 second, that is s1 is equal to 100 meter and time t1 is equal to 10 second. Then jogs back 50 meter towards the starting point in 30 second. Then it reach hala pare 100 meter say backward asila in this direction kete 50 meter. So s2 is equal to 50 meter टाइम टू टी टू इज 30 सेकेंड हला. सो फाइंड इज एवरेज स्पीड एंड एवरेज वेलोसिटी. सो एवरेज स्पीड इज इक्वल टू टोटल डिस्टेंस बाय टोटल टाइम हला. सो टोटल डिस्टेंस केत होची 100 प्लस 50 टोटल डिस्टेंस 100 मीटर गला देन 50 मीटर आसला 100 प्लस 50 टाइम होची 30 10 प्लस 30. सो 150 बाय 40 सेकंड हला. सो दिस इज 3.75 मीटर पर सेकेंड. एटा होचे एवरेज स्पीड आसला. देन एवरेज वेलोसिटी इज इक्वल टू टोटल डिस्प्लेसमेंट बाय टोटल टाइम. सो टोटल डिस्प्लेसमेंट केत हबो याड 100 गला याड 50 आइला. सो टोटल डिस्प्लेसमेंट होची 50 बाय टाइम टा सेम रहइबो. ओके सो 10 प्लस 30 दैट इज 40 सेकंड. सो 50 बाय 40 सो 5 बाय 4 इट इज 1.25 मीटर पर सेकंड. देन आउट क्वेश्चन करिया. ए कार मूव्स at constant speed of 60 km per hour for 1 km. So x t1 is 1 km and its velocity v t1 is equal to 60 km per hour. Okay, and at 40 km per hour for next 1 km. So x t2 1 kilometer and its velocity is 40 kilometer per hour. Okay, so what is the average speed of the car? Okay, so 80 displacement deichi velocity deichi displacement deichi velocity deichi. So average bahar kariya. So first t1 bahar karo. So t1 keta hobo? As we know, velocity is equal to distance by time. So
time is equal to displacement by velocity. So displacement के देची 1 by 60, then t2 1 by 40. Okay, so time बाहर कोला. Okay, so average velocity, average speed ना, average speed, sorry, average speed is equal to total distance by total time. So total distance वाले xt1 plus xt2 plus xt2 by total time होची t1 plus t2. So xt1 होची हमारो 1 plus 1 by t1 plus t2 1 by 60 plus 1 by 40. So that is equal to 2 by, this is 1 by 24. Okay, so that is equal to 48 kilometer per hour. So our question dekhiya, a car travels 1 by 3 of the distance on a straight road with a velocity of 10 km per hour. So x t1 is equal to x by 3 velocity deichi, it is 10 km per hour. Okay, then next one third in 20 km per hour. So x t2 hoji x by 3 in v t2 hoji 20 km per hour. Then last one third with a velocity of 60 km per hour. So x t3 is x by 3 in velocity 60 km per hour. What is the average velocity of the car for the entire journey? Hello? So first I'm at t1 bahar koriba. T1 velocity formula hochi, velocity formula distance by time. So time is equal to distance by velocity. So distance ke deichi x by 3 by velocity deichi 10. इड़ा होची T1, सेमिंदी T2 के ताशिबो, X by 3 by 20, सेमिंदी T3 के ताहिबो, X by 3 by 60, ए 60 देजी ना, हाँ 60, so first one is X by 30, second one is X by 60, this is X by 180. Okay, so total time is equal to x by 30 plus x by 60 plus x by 180. So time po charge, no velocity po charge. So it is how much? 10x by आरो लॉस आवो होची 180. ओके, सो दिस इज टोटल टाइम. देन वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी इज टोटल डिस्टेंस x by 3 x by 3 x by 3, सो टोटल डिस्टेंस होची x by टाइम होची 10x by 180. ओके, सो 180 by 10, that is 18 kilometer per hour. So this is the average velocity. Okay, so a type of problem modhya me solve kar paiba. Okay.
सो आउ गोटे क्वेश्चन करवा ओके सो क्वेश्चन दे द पोजिशन अफ ए स्टोन ड्रॉप्ड फ्रॉम रेस्ट फ्रॉम ए क्लिफ इज गिवन बाय एक्स इज इक्वल टू 5t² ओके व्हाट इज द मैग्नीट्यूड ऑफ द वेलोसिटी ऑफ द स्टोन एट टी इज इक्वल टू 2 सेकेंड सो पोजिशन देची टाइम देची वेलोसिटी बाहर करिया सो वेलोसिटी रो फार्मूला होची वी इज इक्वल टू ds बाय dt एटी s जगह एक्स अच्छी सो डी बाय डीटी ऑफ 5t² सो दैट इज इक्वल टू 10t ओके सो टी के देची 2 सेकेंड सो 10 × 2 दैट इज 20 ओके मीटर पर सेकेंड ओके सो एटा सिंपल क्वेश्चन टा सो ए फॉर्मूला जदि मन अछि डायरेक्टली वी कैन सॉल्व इट ओके देन द पोजिशन ऑफ ए बॉल रोलिंग इन ए स्ट्रेट लाइन इज गिवन व्हाट इज द पोजिशन एक्स इज इक्वल टू 2 + 6.6 टी माइनस 1.1 टी स्क्वेयर ओके सो व्हाट इज इट्स वेलोसिटी एट टी इज इक्वल टू 2 सेकेंड एंड टी इज इक्वल टू 3 सेकेंड सो t1 देची t2 देची पोजिशन देची ओके वेलोसिटी बाहर करिवार अछि सो वेलोसिटी रो फार्मूला होची डी बाय डीटी ऑफ एक्स एक्स वाले 2 + 6.6 टी माइनस 1.1 टी स्क्वायर सो डी बाय डीटी ऑफ 2 प्लस डी बाय डीटी ऑफ 6.6 टी माइनस डी बाय डीटी ऑफ 1.1 टी स्क्वायर सो कांस्टेंट रो डेरिवेटिव होची 0 एठी 6.6 बाहर ओने जीबा डी बाय डीटी ऑफ टी माइनस 1.1 बाहर ओने जो डी बाय डीटी ऑफ टी स्क्वायर सो डीटी बाय डीटी होची 1 सो 6.6 माइनस 1.1 टी स्क्वायर आमे जानचे डी बाय डी टी ऑफ टी पावर एन रो फार्मूला होची एन इनटू टी पावर एन माइनस 1 सो केत होबो एठी 2 ओ चेन जगह रे सो 2 इनटू टी पावर 2 माइनस 1 सो 6.6 माइनस 2.2 टी एडा होची वेलोसिटी ओके देन ए जो वेलोसिटी टा 2 सेकंड रे केत होबो 3 सेकंड रे केत होबो सेटा बाहर करिया ओके सो फर्स्ट v1 इज इक्वल टू 6.6 माइनस 2.2 इनटू 2 सो केत होबो 6.6 माइनस 4.4 इट इज 2.2 सिमिति v2 इज इक्वल टू 6.6 माइनस 2.2 इनटू 3 जेतु t2 इज इक्वल टू 3 अछि सो 6.6 माइनस 6.6 इट इज 0 सो वेलोसिटी एट टाइम 3 सेकंड रे 0 अछि एट टाइम 2 सेकंड रे 2.2 अछि ओके इट इज मीटर पर सेकंड सो एडा कर पे एम दे देन आउट ऑफ देची द पोजिशन ऑफ स्टोन ड्रॉप्ड फ्रॉम ए क्लिफ इज गिवन बाय एक्स इज इक्वल टू 5t² ओके वेयर एक्स इज इन मीटर ओके एक्स इज इन मीटर सो इट्स यूनिट इज मीटर एंड टी इज इन सेकेंड व्हाट इज द एक्सीलरेशन ऑफ द स्टोन एट टी इज इक्वल टू 2 सेकेंड
so acceleration we have to find. आमे जान छे v is equal to dx by dt, so d by dt of 5t square, so के थासियो 5 टा बाहरों नेजो constant टा, then t square रो 2t, so 10t, इड़ा होची velocity, then acceleration रो formula होची dv by dt, so v टा होची 10t, so d by dt of 10t, so के था होबा 10, acceleration डासला 10 meter per second square, okay. Then I would question the question. The position of a particle is given by x is equal to ktq, where k is a constant with the dimension of meter per second square. Okay. So find velocity acceleration of the particle as a function of time. Okay. So पोजीशन दे दीछि हमें वेलोसिटी आउ एक्सीलरेशन बाहर करिया वेलोसिटी रो फार्मूला होची डी बाय डीटी ऑफ एक्स सो फार्मूला अनुसार वी इज इक्वल टू डी बाय डीटी ऑफ के टी क्यू सो दैट इज इक्वल टू केटा बाहरु नेजो के डी बाय डीटी ऑफ टी क्यू सो दैट इज इक्वल टू के 3t square 3 into t power 3 minus 1 so 2 so k this is 3k t square this is velocity okay time is given no time is not given so velocity then acceleration is dv by dt so d by dt of v कते 3k t square so that is equal to 3k is constant we have to take outside so 3k t square d by dt of t square so that is equal to 3k t square derivative is 2t so 2 into 3 is 6kt So acceleration is 6kt, velocity is 3kt square. Okay. So in this way we can solve different problem. Okay. Then our question solve koriba. Chesta koriyo maximum number of problems solve koriya pa in case of kinematics. Okay. The position of a particle moving along a straight line is given x is equal to 2 minus 5t plus 6t square. Find the acceleration of the particle at t is equal to 2 second. Hala? T ta deche amaro 2 second. So acceleration bahar kariya. First velocity bahar karo dx by dt. So d by dt of 2 minus 5t plus 6t square so derivative of 2 minus 5 is constant derivative of t plus 6 is constant derivative of t square so 2 derivative is 0 minus 5 dt by dt is 1 so plus 6t square derivative is 2t okay t power n derivative is n into t power n minus 1 so it is jo jani paunu mo kar devi d by dt of t square hoji 2 into t power 2 minus 1 so 2t okay So minus 5 plus 6 into 2 is 12t. इड़ा होचे आमर velocity. Okay. Then acceleration is d by dt of
भी सो डी बाय डीटी ऑफ भी वाले माइनस फाइव प्लस ट्वेल्व टी सो इट्स डेरिवेटिव इज माइनस फाइव डेरिवेटिव इज जीरो ट्वेल्व टी डेरिवेटिव इज वन सो ट्वेल्व एक्सिलेशन इज ट्वेल्व ओके हेले एठी देखिबा जे टी रो वैल्यू टा किछ पड़िलानी काहेकि एक्सिलेशन जो बाहर कले सेठी टी नाही सो इट डज नॉट डिपेंड ऑन टाइम सो टाइम ऊपर जदि डिपेंड करूनी डायरेक्टली वी कैन राइट द वैल्यू सो मनोर चारटा ग्राफ दैछि देखो हमें ऑलरेडी परिचय वेलोसिटी टाइम ग्राफ डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ एबे कोन दैछि क्वेश्चन रे चारटा ग्राफ दैछि देखो एडा होछि वेलोसिटी एडा होछि टाइम दिस इज फिगर 1 ओके देन आउडे ग्राफ दैछि This is velocity, this is time, this is figure 2. Then our graph DG. This is velocity, this is time. Then our graph DG. This is time, this is velocity. Okay? Hello. ए चारटा ग्राफ जो देची व्हिच वन डज नॉट रिप्रेजेंट द मोशन ऑफ ए बॉडी मनरे ए चारटा ग्राफ रु आमे बाहर करिवार अछि को ग्राफटा एक्चुअली वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो देची दैट डज नॉट रिप्रेजेंट द मोशन ऑफ ए बॉडी माने मोशन ऑफ बॉडी केबे हे परिवो नाही ए चारटा ग्राफ सो फर्स्टटा देखिबा फर्स्ट रे गोटे बॉडी रो वेलोसिटी बढ़िला विथ रिस्पेक्ट टू टाइम ओके अप टू दिस देन वेलोसिटीटा डिक्रीज होला निजे करने पज करदेव फास्ट सल्व कर देखिपर वीडियो ओके सो फास्ट वेलोसिटी बढ़ुची अप टू सर्टेन टाइम देन वेलोसिटी इज डिक्रीजिंग सो दिस इज करेक्ट सेकेंड केस देखा एठी वेलोसिटीटा पार्टिकुलर टाइम रे देखो ए पार्टिकुलर टाइम रे देखियो ए टाइम रे वेलोसिटी एटा ओके ए टाइम रे वेलोसिटी एठी हबो सो गोटे टाइम रे मन रे 10टा बळु 10टा बळु दीटा वेलोसिटी गुडे बॉडी रही परबो कि जणे व्हीकल रे जाउची से एका टाइम रे 60 किलोमीटर पर आवर रे जाउथबो 30 किलोमीटर पर आवर रे जाउतो मन रे एटा होची 30 एटा होची 60 सो एट ए पार्टिकुलर टाइम ए बॉडी कैन नॉट पोजेस टू वेलोसिटीज ओके सो एडा हबनी ए केस देखिबा टाइम बढ़ला वेलोसिटी ता अनुसार बॉडी बॉडी गला सो इट इज करेक्ट देन इठी वेलोसिटी बढ़ुची कमुची बढ़ुची कमुची ओके वेलोसिटी कैन बी नेगेटिव सो इट इज ऑल्सो करेक्ट सो दिस ग्राफ cannot be possessed by motion okay of a body a body cannot possess this kind of graph okay so I would be here मनरे चारटा ग्राफ देची एटा गोटे हो पार एटा गोटे ओके देन एटा गोटे देन फोर्थ वन एमती हला सो सेम क्वेश्चन ये जो चारटा ग्राफ देची व्हिच ऑफ द फॉलोइंग कैन नॉट बी स्पीड टाइम ग्राफ स्पीड और टाइम रो ग्राफ का ये चारटा ग्राफ रु कोटा हो पारे ओके एटा देखिवा विथ टाइम पासेस द वेलोसिटी
is increased. एटा ही परियो with time the velocity is decreased. एटा भी ही परियो एठी time अनुसारे first velocity बढ़ुची then कमुची so एटा भी ही परियो okay but एठी देखो first velocity बढ़िला okay up to this but केतरा जागा रे each माने गोटे टाइम रेगा दीटा वेलोसिटी देखुच हला व्हिच इज नॉट पॉसिबल एट वन पर्टिकुलर टाइम ए बॉडी कैन नॉट पोजेस टू वेलोसिटी ओके सो अबे आउडे प्रॉब्लम करिबा ए बॉडी मूविंग विथ यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन कवर्स 24 मीटर इन फोर्थ सेकेंड हला सो एस एनथ के 24 दैट एस एनथ कहीं ना एस फोर्थ नहीं जीवा इज इक्वल टू 24 मीटर हला देन 36 मीटर इन सिक्स्थ सेकेंड सो एस सिक्स्थ इज इक्वल टू 36 मीटर कैलकुलेट द एक्सिलेशन एंड इनिशियल वेलोसिटी दुटा जिनस बाहर करार अच्छे एक्सिलेशन आउ इनिशियल वेलोसिटी सो फर्स्ट केस रे देखिबा एस फोर्थ पे सो एस एन थ्रो फॉर्मूला होची यू प्लस ए बाय टू 2n minus 1 so first s fourth bole keta achi 24 is equal to u deini plus a by 2 2n ke deichi 4 minus 1 hala so u plus a by 2 7 then s sixth ke deichi 36 so 36 is equal to u plus a by 2 6 second so 2 into 6 minus 1 so u plus a by 2 12 minus 1 so u plus a by 2 11 hala so ebe gut kaam karo ए दुटा इक्वेशन को फेड़ा दिस इज इक्वेशन वन दिस इज इक्वेशन टू सो इक्वेशन टू रु वन को फेड़ा सो डिफरेंशिएटिंग इक्वेशन टू बाय वन सो इक्वेशन टू रु वन जदि फेड़ा 36 रु 24 गले 12 यू को यू कटला ओके देन ए बाय टू ए बाय टू ए बाय टू अच्छे 11 माइनस 7 इज 4 सो 4 बाय टू इज 2a सो 2a इज इक्वल टू 12 हेले a इज इक्वल टू केता हबो 12 बाय 2 दैट इज 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हला सो फर्स्ट इक्वेशन पाइन देखिबा सो 24 इज इक्वल टू u प्लस a बाय 2 a केता अच्छे 6 बाय 2 into 7 so 2 into 2 3 so u plus 3 into 7 is 21 so 24 is equal to u plus 21 so u is equal to 24 minus 21 is 3 meter per second so initial velocity is 3 meter per second acceleration is 6 meter per second square सो ए टाइप रो जदि प्रॉब्लम देथियो मध्य हमें सॉल्व कर पे थैंक यू